ये जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरा है। ये चेक करें, चीना बकरा है। मुंह से कितने दांत है ये? 6 दांत है। ठीक हो गया। कितना वजन होगा इसका? इसका वजन कितना होगा? 60 किलो। ठीक हो गया। डिमांड क्या कर रहे हैं आप इसकी? 3,20,000। देना कितने का? जितने का देना ना मुझे वो रेट बताइएगा जी। फुल एंड फाइनल रेट बताएं। जितने का आपने देना ना मुझे वो रेट बताइएगा, ठीक है? 10-15 करके ना आप कम करें। जितने का आपने देना मुझे वो रेट बताएं, उसके बाद आपका नंबर लगाएंगे। कितना फाइनल किया आपने? नहीं, 2,80,000 से कम करें। नहीं करना? थोड़ा सा बकरे को ना चला के दिखाएं। ये देखें जी माशाल्लाह खूबसूरत बकरा है। बकरे में कोई ऐब ऊब तो नहीं है? दूसरी साइड दिखाएं ज़रा इसकी। घुमाए नहीं, दूसरी साइड पे आप खुद। ये देखें जी माशाल्लाह खूबसूरत बकरा है। नंबर बता दीजिएगा अपना। नंबर एक सेकंड। नहीं, इधर आए, दोबारा से नंबर लिखवाएं। 784 ऊंची आवाज़ से बोलिएगा थोड़ा। 302 784 24। ठीक हो गया। ये जी माशाल्लाह आप इनके बकरे देख लें, बकरे खूबसूरत हैं। इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं ये? 3,80,000 भाई इस साइड पे नहीं। इसका कितना मांग रहे हैं? 3,80,000 रुपया। मुँह से कितने दांत है? 3.5 का देना है। और वेट कितना होगा इसका? रेट इसका 2 मन है। 2 मन है। 2 मन गोश्त। अच्छा, तो देना कितने का आपने? नहीं, जितने का देना मुझे वो रेट बताइएगा, ताकि ना आपको जिस भाई को समझ आनी है ना उसने कॉल कर देना है। रेट ज़्यादा होगा ना फिर आपको कॉल नहीं आएगी। मैं कहता हूँ कि आपके बकरे सेल हो जाएं। क्या कहते हैं आप? 3.5 लाख रुपये फाइनल। नंबर बताएगा एक मिनट में। 784 ठीक हो गया। ये जी आप इनके बकरे देख लें, माशाल्लाह बकरे खूबसूरत हैं। इनमें कोई ऐबूब तो नहीं है? ठीक हो गया। बकरे को थोड़ा चला के दिखाइएगा। ये देखें जी माशाल्लाह खूबसूरत बकरे हैं। ये आपको इस्लामाबाद बकरा मंडी के रेट बता रहे हैं जी। ये चेक कर लें माशाल्लाह। ये जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत दुम्बे हैं। दुम्बे चेक कर लें माशाल्लाह। इस्लामाबाद बकरा मंडी में मौजूद हैं। ये चेक कर लें। ये देखें जी आप इस्लामाबाद बकरा मंडी के मनाजर देख लें आप माशाल्लाह। भाई क्या डिमांड कर रहे हो इसकी? 1,45,000। मुँह से कितने दांत है? ये अभी दोंदा लगा हुआ है। दोंदा भी नहीं है, खीरमा है। ठीक है। तो वेट कितना होगा इसका? वज़न कितना होगा? इसका वेट तकरीबन 50 किलो। साफ़ी वेट 50 किलो गोश्त का। ठीक है। तो डिमांड क्या कर रहे हो इसकी? फाइनल कितने में होगा? 1,35 में। फुल एंड फाइनल रेट मुझे बताना है, जहाँ से आपने 1 रुपया नहीं कम करना। रेट मुझे वो बताएं अपना दुम्बा सेल हो जाए। ठीक है, फाइनल रेट मुझे बता दो, फिर उसके बाद आपका नंबर लगाएंगे। ठीक है। आखिरी जो है 1,30,000। 1 रुपये भी कम। 5 करके नहीं कम करना। एक मरतबा फाइनल रेट मुझे बताओ। फाइनल ही यही है। 1 रुपये भी कम। नंबर बताना अपना है। 0343 0013 ठीक होगा। कितने जानवर इस टाइम आपके पास खड़े? 10 जानवर हैं। ठीक है। सारे दोंदे चोगे ये भी बता दो। दोंदे और खीरे हैं। ठीक है। चोगा कोई भी नहीं है। ठीक हो गया। ये जी आप इनके जानवर चेक कर लें माशाल्लाह खूबसूरत जानवर हैं, हेल्दी एक्टिव हैं। ठीक है। बाकी काल पे मोहब्बत हो जाएगी ना। ये तो सिर्फ आपने ना एक छोटा सा वो कह लें कि मिसाल दी है कि इतना हो जाएगा। ठीक है। ठीक हो गया। ये जी प्यार मोहब्बत हो जाएगी। ये आपके मैंने जानवर दिखा दिए माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है। ये देखिए। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, सेल करने आए हैं आप? क्या डिमांड कर रहे हैं आप इसकी? 2,50। देना कितने का आपने? ये मुँह से कितने दांत है? ये
दो दांत हुआ है, ठीक हो गया। ये जी पीछे से आप इसकी चक्की चेक करें, ये देखें माशाल्लाह। थोड़ा सा अगर आप चला के दिखाएं। ये कितना वेट होगा इसका? 65 किलो तकरीबन 60 से 65। ये देखिए जी, ठीक है ठीक है। अच्छा डिमांड क्या कर रहे हैं आप इसकी? ज़रा 250 मोहब्बत वाला रेट दीजिएगा, जहाँ पे अपना आएगा बंदा उसको मोहब्बत। नंबर बता दें आप अपना। 0318 516 8057। अच्छा थोड़ा सा आइडिया दे दें, इतना इतने का हो जाएगा? 210 फाइनल। अच्छा आपने ख़रीदा है या घर पाला है? घर वाला घर पाला है, ठीक हो गया। ये जी घर का जानवर है, ये जानवर चेक कर लें माशाल्लाह, ब्लैक ब्यूटी में। अस्सलाम वालेकुम। ये मुंह से कितने दांत हैं? दो दांत है जी, 2 दांत। डिमांड क्या कर रहे हैं आप इसकी? 70,000 रुपया है। देना कितने का आपने? 60 तक दे देंगे। 60 तक। फुल एंड फाइनल रेट बताइएगा जितने का आपने सेल करना है। फुल एंड फाइनल 60 नंबर बताइएगा। 0314 5152 477। ठीक हो गया जी, बहुत शुक्रिया। ये जी माशाल्लाह जानवर चेक करें, चीने बकरे यहाँ पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक है, बी से ठीक है। अच्छा टोटल कितने जानवर हैं आपके पास? तकरीबन 170। 170 जानवर हैं आपके पास, ठीक है। तो डिमांड क्या कर रहे हैं आप? कम से कम प्राइस वाला जानवर आपके पास कितने का, और हैवी से हैवी कितने का? 70 से ऊपर तक। 70 से ऊपर तक। 70 वाला दिखा दें, और सबसे हैवी है जो है वो दिखा दें। और मेरे ख्याल से आपके पास सबसे ज़्यादा चीनी 70 से भी ऊपर है, ये 85 का है। नहीं, जितने का है, जितने का आपका बिक जाए। डिमांड ज़्यादा करने से ना फिर मज़ा नहीं आता, आपको भी पता है, फिर कस्टमर नहीं आएगा। रेट मुनासिब करेंगे, इंशाल्लाह आपके बकरे भी सेल हो जाएंगे, आप भी खुश होंगे और मुझे भी दुआएं देंगे। ऐसे रेट डबल मांगेंगे फिर मज़ा नहीं आएगा। आप कहेंगे यार वो फलाना बंदा इंटरव्यू करके चले गया, कोई रिस्पॉन्स तो आया नहीं। से ऊपर ऊपर है 75 80 75 80 70। अच्छा ये जो सामने बकरा है, ये वाला चीना बकरा जो, हाँ उसकी क्या डिमांड? इसके 1,80,000। 1,80,000 देना कितने का? गल समझाए सन तो पता लग सीने कितने हैं। मतलब कितने का आपका फाइनल 1,60,000 बना के आए? फाइनल 1,60,000 1,60,000 रुपये का देना है। फाइनल। और ये जो साथ वाला नीचे, इसके और 1,60,000। और ये माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है, सीना भी इसका ठीक है। इसकी क्या डिमांड कर रही है वाले की? इसकी 1,60,000। 1,60,000, मतलब कि जो इस साइज़ के हैं वो उसके आप 1,60,000 रुपया डिमांड कर रहे हैं। ठीक हो गया। नंबर बताइएगा आप अपना। 037 76 21 828। ज़रा नंबर है ना, एक मतलब ऊंची आवाज़ से बता दीजिएगा। 037 76 21 828। नाम क्या आपका? तीको रहमान, किस जगह से आए हैं? तलागंग। तलागंग। ठीक हो गया जी, बहुत शुक्रिया। देखिए जी माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है, हेल्दी एक्टिव जानवर है इनके पास माशाल्लाह। ये देखें, ये राजनपुरी देख लें, काले चीने माशाल्लाह, मिक्स ब्रीड है इनके पास। ये देख लीजिए माशाल्लाह खूबसूरत जानवर हैं। ये काला डब्बा देखें। ये मुंह से कितने दांत है जो सबसे बड़े जानवर है आपके पास? मुंह से कितने दांत है ये वाला? 2 दांत हैं। जितने भी इस टाइम आपके पास मौजूद हैं वो कितने दांत हैं ज़्यादा से ज़्यादा? 2 4। 2 और 4, ठीक हो गया। 4 दांत वाले कौन से? ये 4 दांत है ये वाला? ये जी ये 4 दांत है। डिमांड क्या कर रहे हैं आप इसकी? 2 लाख रुपया है। फाइनल रेट बताइएगा देने वाला। 1,80 फुल एंड फाइनल रेट है, ठीक हो गया। और इस वाले की क्या डिमांड कर रहे हैं, ये जो आप दाना खिला रहे हैं जिसे? 1,80। नंबर बता दीजिएगा आप अपना। 0302 81 65 908। नाम क्या है? मोहम्मद असद, किस जगह से आए हैं? तलागंग। ठीक हो गया। यानी जितने भी इस टाइम बकरे आपके पास मौजूद हैं या जितने भी व्यापारी आए हुए हैं वो तलागंग से ही आए हैं। सही। ज़्यादातर तो मैंने जिनसे भी पूछा ना वो यही आपका इलाका बता रहे हैं वो। ठीक है। और ये छोटे वाला जानवर कितने का होगा ये वाला? 90,000। नहीं, मुझे वो रेट बताइएगा कि आपके जानवर सेल हो जाएंगे, अच्छा रिस्पॉन्स आएगा आपको। 80,000। 80,000 रुपये का, ठीक हो गया। ये जी मैंने आपको इनके जानवर दिखा दिए, माशाल्लाह खूबसूरत जानवर हैं, हेल्दी एक्टिव हैं। ये देखिए माशाल्लाह।
कितने का आपके पास? सबसे छोटे जानवर 60-70 हज़ार रुपये 60-70 हज़ार रुपये का है। ठीक हो गया। सबसे महंगा कितने का है? का। 3.5 लाख रुपए का। सबसे छोटा और महंगे वाला दोनों इधर दिखा दीजिए मुझे। ये देखें जी जानवर माशाल्लाह खूबसूरत है इनके पास। ठीक है, ये वाला 70 का। इसका वेट कितना होगा? इसका 70,000 रुपया। वेट कितना होगा? वेट वजन? 30 किलो जी जी नहीं, 18 किलो से कम है। 18 किलो। मुंह से 2 दांत है। ठीक हो गया। तो बड़े वाला किधर है? वो देखो जी, ये नागरा कलर में जो है लाल कलर। ये देखें जी, ये सबसे बड़ा जानवर है इनके पास माशाल्लाह। ये मुंह से कितने दांत है? 4 दांत है। ये देखें 4 दांत है। इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? 3.5 लाख। नहीं, 3.5 लाख तो बहुत ज़्यादा रेट है यार। मुझे रेट वो बताएं जहाँ पे आना आपका बकरा सेल हो जाए। ये 5 जानवर है हमारे पास, 4 बाहर खड़े हैं। ठीक है। नहीं, वो तो मैंने कवर कर लिए थे। उसमें से दो मैंने कवर किए थे, चीने और लाल डब्बा। और ये तो नहीं है कि ये फाइनल हमारी कीमत है। जी, कंप्रोमाइज करेंगे। आप थोड़ा सा आइडिया दे दें ताकि जितने भी दोस्त हैं ना वो देखते होते हैं। इतना आइडिया इन्होंने दे दिया, हम इनसे हमारी डील डन हो सकती है कि नहीं? जब हमारे पास कस्टमर आएगा ठीक है, डिस्काउंट करेंगे क्योंकि हम बेचने के लिए आए हैं। ठीक हो गया। ये जी आपको मैंने इनके जानवर दिखा दिए। ये सबसे बड़ा जानवर इनके पास, ये देख लें माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है। मुंह से कितने दांत था? 4 दांत। 4 दांत है। वेट कितना होगा इसका? इसका लीड इसका 80 किलो। 80 किलो। ठीक हो गया। फुल एंड फाइनल रेट बताएं, उसके बाद नंबर लगाते हैं आपका। 3 कर देंगे। 3 लाख रुपया। नंबर बताइएगा अपना ज़रा। 0301 098 777 ठीक हो गया। ये जी मैंने आप इनका बाड़ा दिखा रहा हूँ। ये देख लें माशाल्लाह। कितने जानवर है इस टाइम आपके पास टोटल? 110 है। ये जी 110 जानवर इनके पास मौजूद है। ये देख लें बकरे माशाल्लाह इनके पास खूबसूरत है, हर क्वालिटी के हैं इनके पास। ठीक है, ज़्यादातर इनके पास मुझे ना चीने बकरे नज़र आए हैं, काले चीने, लाल चीने। ठीक है, राजनपुरी मिक्स ब्रीड है इनके पास। मिक्स है सब। ठीक हो गया। ये आपको मैंने सारे बकरे दिखा दिए। जिस भाई को समझ में आए वो इनसे रब्ता कर लीजिएगा। नंबर एक मरतबा ज़रा दोबारा बताइएगा भाई, आप बताइएगा ज़रा नंबर ऊंची बात। 0301987776। ठीक हो गया। ये जी इस्लामाबाद के रेट में आपको बता रहा था, ये चेक कर लें।